इसरो इज डेवलपिंग न्यूक्लियर पावर इंजन विद बाबा एटॉमिक रिसोर्स सेंटर। या दैट्स ट्रू, क्योंकि इसरो के GSLV और PSLV में फ्यूल की बहुत ज्यादा अमाउंट यूज होती है और इंटरप्लैनेटरी जैसे मिशन डिफिकल्ट हो जाते हैं क्योंकि इतना फ्यूल कैरी नहीं हो पाता। इसीलिए इसरो न्यूक्लियर पावर इंजन डेवलप कर रहा है और ये अगर हो जाता है तो इसरो स्पेस रेस में एक स्टेप और आगे बढ़ जाएगा और इंटरप्लैनेटरी मिशन भी कर पाएगा। ये न्यूक्लियर इंजन न्यूक्लियर पावर रिएक्टर में रेडियो एक्टिव सब्सटेंस से हीट प्रोड्यूस करेगा और रेडियो आइसोटोप थर्मल इलेक्ट्रिसिटी जनरेटर यानी RTG हीट से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करेगा। और क्योंकि रेडियो एक्टिव सब्सटेंस लंबे समय तक रिएक्शन कंटिन्यू रखता है तो ये ज्यादा समय तक रॉकेट या सैटेलाइट को थ्रस्ट कर सकता है।